नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित पांडे आपका ड्राइविंग ट्रेनर एक बार फिर से अपने चैनल माध्यम से जुड़ा हूं। दोस्तों आज हमारे साथ हैं सुशील मिश्रा जी, जो कि प्राइमरी में अध्यापक हैं और ड्राइविंग चूँकि इनके लिए थोड़ा सा टफ टास्क था क्योंकि और इनकी ज़रूरत भी थी क्योंकि इनकी जो पोस्टिंग है वो लगभग करीब 70 किलोमीटर दूर है, तो उसके लिए बाइक से रनअप कर पाना थोड़ा टफ था। तो इस बार समर में इन्होंने ये डिसीजन लिया कि गाड़ी सीखेंगे और अच्छी बात ये रही कि इन्होंने उड़ान के साथ अपनी ड्राइविंग की शुरुआत की। तो आइए मिलते हैं सुशील मिश्रा जी। तो मिश्रा जी कैसा लगा आपको यहाँ पे? बहुत अच्छा लगा हमको और हमने लगभग 15 दिन ड्राइविंग सीखा है और मैं गाड़ी चला ले रहा हूँ। तो क्या पहले आपको ड्राइविंग थोड़ी बहुत आती थी कि बिल्कुल नहीं आती? बिल्कुल नहीं आती थी मुझे ड्राइविंग, पहली बार हमने यहाँ पर सीखा है। अच्छा, तो जैसे आप चूँकि बिल्कुल एकदम फ्रेशर हैं ड्राइविंग के मामले में, तो जैसे ड्राइविंग स्टार्ट करते समय फ्रेशर्स को किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? पहले तो हमको अपना सीट कंफर्ट चेक करना चाहिए ताकि जो है हमारा क्लच, ब्रेक और एक्सीलेटर जो है हमारे पैर से आसानी से चल सके। उसके बाद जो है हमको अपना ये विंडोज बैक मिरर जो है सेट करना चाहिए ताकि पीछे से आने वाली चीज़ें हमको ठीक ठाक से दिखाई दे, और सेफ्टी के पर्पज़ से हमको सीट बेल्ट लगाना चाहिए। उसके बाद जो है गाड़ी का हैंड ब्रेक फ्री करना चाहिए गाड़ी को जी, और फिर जो है क्लच लेकर जो है गाड़ी को स्टार्ट करना चाहिए। ठीक है, चलिए तो आप रेडी हैं? जी चलिए। तो दोस्तों जैसा आप देख रहे हैं कि मिश्रा जी का कॉन्फिडेंस लेवल भी काफ़ी अच्छा है और आपकी गाड़ी शायद फर्स्ट गियर में आ गई है। जी, फर्स्ट गियर में है। हाँ, और हमें लेफ्ट टर्न करना चाहते हैं। तो अच्छा इंडिकेटर आपने दे रखा है पहले से। तो टर्न करते समय किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए? टर्न करते समय हमको गाड़ी को बहुत धीमा ले जाना चाहिए। हाँ। और बैक मिरर वगैरह में लेफ्ट राइट देखना चाहिए कि कोई आ न रहा हो, और ब्रेक और क्लच के सहारे गाड़ी को आसानी से टर्न करना चाहिए। एक्सीलेटर पर बिल्कुल पैर नहीं रखना चाहिए टर्निंग के टाइम। बिल्कुल दोस्तों, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एक्सीलेटर पे पैर रहता है और गलती से भी एक्सीलेटर दब जाता है तो गाड़ी की स्पीड बढ़ जाती है। जैसे कि आप देख रहे हैं हम लोग फर्स्ट गियर पे, आगे देखिए जगह कितनी कम है और बहुत अच्छा इन्होंने निकाला और गाड़ी सेकंड गियर में आ गई है। तो ड्राइविंग आपके लिए एक टफ टास्क था? जी, बहुत ज़्यादा टफ था। हाँ, और ड्राइविंग मैंने कभी किया नहीं था, तो मुझे जो है लगता था कि मैं गाड़ी चला नहीं पाऊँगा। अच्छा, तो अब कैसा? जी, अब काफ़ी कॉन्फिडेंस आ गया है और मैं आप लोगों के सामने ड्राइविंग कर रहा हूँ। तो मिश्रा जी एक चीज़ बताइए कि जब आप गाड़ी सीख रहे थे तो सबसे भयानक मतलब स्थिति क्या थी आपके साथ, जो मतलब कि सबसे ज़्यादा डरावना था? जी, सबसे ज़्यादा डरावना यही था कि मतलब मैं गाड़ी सीख पाऊँगा कि नहीं सीख पाऊँगा, रोड पे चल पाऊँगा कि नहीं चल पाऊँगा, क्योंकि मैंने मोटरसाइकिल भी बहुत टाइम बाद सीखा था और मैं मोटरसाइकिल भी बहुत धीमा चलाता हूँ। तो कोई ऐसी इवेंट आपको याद है जो कि मतलब कि काफ़ी वो था और आप डर वर गए हो चलाते समय? जी, ऐसा कोई इवेंट नहीं आया। हाँ, लगभग ठीक ठाक ही मतलब मैं गाड़ी चला रहा हूँ। धीमे धीमे। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि अभी जस्ट चौराहा था और एक बाइक वाला आया, तो इन्होंने बहुत अच्छा कंट्रोल किया और एक सेफ ड्राइव आपको देखने को मिली। और तो आप अभी कोई दूसरी गाड़ी चलाए थे, सेलेरियो बता रहे थे? तो हमने सेलेरियो चलाया था। तो उसमें क्या डिफिकल्टीज आई? सेलेरियो में डिफिकल्टी ये है कि ये जो डीजल गाड़ियां हैं, हाँ, वो पहले नंबर पर ही हमको जो है एक्सीलेटर का सहारा नहीं लेना पड़ता। नहीं सर, डीजल नहीं, पेट्रोल गाड़ी में भी ऐसा होता है। अच्छा। हाँ, क्योंकि होंडा सिटी और क्या कहते हैं कि एक्सल 6 मारुति सुजुकी की वो फर्स्ट सेकंड अपने आप ही करती है। तो दोस्तों ये मतलब कि जो छोटी गाड़ियाँ होती हैं, अब तो खैर लगभग गाड़ियों में ये व्यवस्थाएं हैं, लेकिन कुछ गाड़ियाँ जो पुराने मॉडल की थी जैसे कि ऑल्टो वगैरह हो रही, तो उसमें ये प्रॉब्लम रही है कि बिना एक्सीलेटर के गाड़ी नहीं उठती।
और एक ये खतरनाक टर्न था क्योंकि अंधा मोड़ था, और आप देख रहे हैं ब्रेकर पे भी हम लोग को जर्क नहीं फील हुआ। तो कंट्रोल काफ़ी अच्छा है, स्टीयरिंग पे भी, क्लच ब्रेक पे भी, और मास्टर आदमी है तो कैलकुलेटेड तो होते ही। क्यों मास्टर साहब? जी, मुझे टर्निंग पे ज़्यादा डर लगता है। अच्छा अच्छा। तो मैं टर्निंग पे काफ़ी अच्छा कर ले रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। बस टर्निंग पर यही ध्यान देना है, लोग भूल जाते हैं। मुझे एक्सीलेटर बिल्कुल यूज नहीं करना है, एक्सीलेटर से पैर हटा के रखना है। तो आपका उड़ान के साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा? यहाँ के ट्रेनर्स कैसे रहे यहाँ बहुत के? अच्छा एक्सपीरियंस रहा। हाँ। और काफ़ी सहयोगात्मक है। और अगर आप 15 दिन में गाड़ी नहीं सीख पा रहे हैं या कॉन्फिडेंस लेवल नहीं है, तो भी जो है आप इनके साथ जो है आप गाड़ी चला सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा, मिश्रा जी का कहना है कि अगर आपके पास 15 दिन में कॉन्फिडेंस नहीं है तो उड़ान जो है वो आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर देगा। और दोस्तों, अब तक मैं बताऊं आपको कि उड़ान के साथ ये चीज़ बहुत अच्छी रही है कि हमारा कोई भी क्लाइंट अनसेटिस्फाई नहीं रहा है। और लगभग जिस भी क्लाइंट्स आ रहे हैं, जब भी इससे हम लोगों ने यूट्यूब लॉन्च किया है चैनल, तब से सभी क्लाइंट्स की वीडियो आप तक पहुंचाई जा रही है। और उड़ान की एक सबसे स्पेशल बात क्या है कि उड़ान बहुत ही लिमिटेड क्लाइंट्स को चूज़ करता है। वो नंबर ऑफ एडमिशन्स पे या नंबर ऑफ फ़ायदे पे काम नहीं करता, क्वालिटी प्रोवाइड करता है। हमारे एक एक क्लाइंट के साथ एक बहुत अच्छा समय उनको दिया जाता है, उनकी एक एक प्रॉब्लम्स को डीपली सॉल्व किया जाता है कि कहाँ मिस्टेक आ रही है, कहाँ नहीं आ रही है। और मोरली तो बहुत अच्छा सपोर्ट किया जाता है। जैसा आप देख रहे हैं कि मिश्रा जी को बाइक का मतलब बाइक भी ये चलाते हैं तो 25-30 की स्पीड से ऊपर नहीं चलाते, और कार की तो खैर अब बहुत अच्छी रनअप चल रही है इनकी। और गाड़ी का कैलकुलेशन भी इनका बहुत अच्छा आ गया। लेफ्ट साइड जजमेंट के राइट साइड जजमेंट, मिड जजमेंट और सारी चीज़ों पे अब ये कंफर्ट है। तो मिश्रा जी, अब आप किसी भी क्षेत्र पे गाड़ी चला सकते हैं? जी जी, मैं गाड़ी चला सकता हूँ। सबसे अच्छी बात उड़ान के साथ मुझे ये रही जी कि मैं गाड़ी सिखा सकता हूँ किसी को। मतलब आप हम लोग चलाने से ज्यादा कॉन्फिडेंस मेरे अंदर जो है, हाँ, किसी को सिखाने का आया है। अगर किसी तो को कहने वाला आप मेरी जॉब लेने वाले हैं? नहीं नहीं, मेरी तो ऑलरेडी जॉब है, तो मैं आपकी जॉब नहीं ले पाऊंगा। लेकिन सबसे अच्छा मुझे कॉन्फिडेंस आया कि मैं किसी को गाड़ी, इसके पहले मैं जब बाइक चलाता था तो मैंने बाइक तो अपने से सीखी थी, लेकिन उसकी बारीकियां मुझे नहीं पता थी बाइक की भी। लेकिन जब से मैंने कार सीखा तो मुझे बारीकियां पता चली कि जो है मतलब कार में कहाँ बहुत स्पीड। देखिए दोस्तों, सामने एक मुस्कुराता हुआ चेहरा है हमारे, और ये सौरभ हैं, हमारे पुराने ट्रेनी हैं। हाय सौरभ, क्या हुआ? तुम कैमरे में हो, कैसा चल रहा है तुम्हारा ड्राइविंग? गाड़ी चला रहे हो? मस्त? हाँ, मस्त चला रहे हो। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। और कहाँ निकले हो? ऐसे ही शंकर पर चाय पीने। अरे यार, तो हमको नहीं पिलाया, तुम बड़ा गड़बड़ कर रहे हो। हाँ, यही है मतलब। चलिए पी लीजिए। चलो ठीक है, मिलते हैं किसी दिन। तो सौरभ, कैसा एक्सपीरियंस रहा तुम्हारा उड़ान के साथ? एकदम मस्त था। कौन सी गाड़ी चला रहे हो? क्रेटा इस समय? क्रेटा। चलो ठीक, चले फिर। जी जी, बाय। तो दोस्तों, आपने देखा रास्ते में हमारे ये क्लाइंट मिले थे सौरभ, और ये स्टार्टिंग के क्लाइंट्स हैं जिन्हों मतलब तब हम लोग का यूट्यूब चैनल नहीं था, और अभी बात भी चल रही कि जो भी हमारे ओल्ड क्लाइंट्स उनको बुला बुला के उनका फीडबैक शूट किया जाए और डाला जाए। तो दोस्तों, बस ऐसी ही ट्रस्ट को बनाने के लिए उड़ान दिन रात मेहनत करती है, उनकी टीम मेहनत करती है, हम लोग मेहनत करते हैं कि हमारे जो भी क्लाइंट आए वो कम हों, लेकिन जो हों वो बेहतरीन हों। तो आप देख रहे हैं कि 10 से 15 दिन के अंदर मिश्रा जी को ही आप देख लीजिए कि एकदम स्मूथ ड्राइविंग कर रहे हैं, कोई जल्दबाजी नहीं, बहुत अच्छा कैलकुलेशन, और एक पब्लिक प्लेस पे गाड़ी चला रहे हैं। तो अब धीरे धीरे बाकी चीज़ें डिफ़िकल्टीज फेस करते करते आदमी काफ़ी चीज़ सीख गया। और उड़ान की सबसे अच्छी बात बता दूँ दोस्तों आपको, जो वो ये है कि उड़ान अपने क्लाइंट को कभी नहीं छोड़ता। आप कभी भी कहीं भी फंसेंगे रिलेटेड ड्राइविंग, आप कॉल करेंगे, हमारी टीम हर तरह की हेल्प के लिए आपके साथ पहुंचती है। तो उड़ान के ज्वाइन करने का सबसे पहला फ़ायदा यही है। और
बीइंग अ ट्रेनर में भी हो सकता है मिश्रा जी मेरी जॉब ले लें, क्योंकि अब ये बता रहे हैं गाड़ी नहीं, सिखा ऐसा लेते नहीं हैं। है। और मेरे पास स्वयं में गवर्नमेंट जॉब है, तो ऐसा नहीं, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा था आप लोगों के साथ कि मतलब गाड़ी, कोई भी गाड़ी हो, किसी भी को सिखाना हो तो मैं बहुत अच्छी तरह से सिखा सकता हूँ उसको। तो दोस्तों ये कॉन्फिडेंस आना ही अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि कर कोई भी ले सकता है, कराना टफ होता रहता है। और देख रहे हैं आप सामने की सिचुएशन, देखिए बहुत ही कम स्पेस। और देखिए बिल्कुल इस समय आपने क्या किया है, इस समय मैं गाड़ी को बहुत धीमा, अगर कहीं हाँ। पर आपको हाँ। ये लगे कि बहुत भीड़ भाड़ है, हाँ। तो गाड़ी को आप तिल तिल करके चलाइए, हाँ ताकि अगर कहीं मान लीजिए आपको जजमेंट लेने में प्रॉब्लम भी हो तो हाँ। आपका या किसी आगे वाले आदमी का नुकसान ना हो। बिल्कुल दोस्तों, कि आपके पास इतना टाइम होना चाहिए। तो आप स्पीड से निकलेंगे तो टाइम नहीं होगा, स्पीड नहीं लेके निकलेंगे तो आपके पास इतना टाइम होगा कि आप एक्चुअली सही डिसीजन ले सके कि कितने में गाड़ी निकल जाएगी। जैसे कि कुछ देर पहले आपने देखा कि स्पेस जो था वो बहुत ही कम था। और एक अच्छी ड्राइविंग मिश्रा जी के द्वारा। और अब हम लोग आगे यहाँ नैनी की पीएसी कॉलोनी की ओर आगे बढ़ चुके हैं। और ये जीतलाल चौराहा, यहाँ के समोसे बहुत फेमस हैं। आप कभी आए तो नैनी में खाएं। बिल्कुल मुझे इनकी प्रमोशन के 1 रुपए भी नहीं मिले, इसलिए ऐसा मत सोचिएगा कि इन्होंने मुझे प्रमोट करने के पैसे दिए हैं। और देखिए गाड़ी बंद हो गई, गियर नहीं चेंज हुआ था इसलिए गाड़ी बंद हो गई, या तो इन्होंने क्लच को जल्दी से छोड़ दिया। गियर क्या हुआ। तो दोस्तों आपने मिश्रा जी आप कुछ मैसेज देना चाहेंगे हमारे क्लाइंट्स को? जी, अगर आप लोगों को गाड़ी सीखना हो, आप नैनी और इलाहाबाद से हो, तो आप जो है उड़ान के साथ जुड़िए और बहुत अच्छा एक्सपीरियंस आप करेंगे, जैसा कि मैं कर पा रहा हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आज आपने देखा कि मिश्रा जी की ड्राइविंग, तो मिश्रा जी आपको कोई दिक्कत नहीं है? जी, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमको, और मैं बढ़िया गाड़ी चला रहा हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आज आपने देखा कि मिश्रा जी एक अच्छी ड्राइविंग कर रहे हैं, और एक टफेस्ट सिचुएशन को भी इन्होंने कई बार फेस किया है। आज ऑन रोड हम लोगों ने देखा। तो ऐसी अच्छी ड्राइविंग सीखने के लिए दोस्तों आप हमारे साथ बने रहिए, और हमारी वीडियोस को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपको कभी भी ड्यूरिंग ड्राइविंग कोई दिक्कत आती है या कोई ऐसी प्रॉब्लम जो आप फेस करने में असक्षम हैं, तो उससे रिलेटेड आप लिख के नीचे दिए गए नंबर पर मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप। हमारी टीम आपके लिए उस तरह की वीडियोस बना करके आप तक पहुंचाएगी, या हमारे ट्रेनर खुद आप तक पहुंच के आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों प्ले करना बता। तो दोस्तों आगे की वीडियोस के लिए बने रहिए, और मैं आपका ट्रेनर आपसे विदा लेता हूं। तब तक के लिए नमस्कार।